सोचो, दुनिया के सबसे पावरफुल फाइटर जेट्स में से एक F-15, जिसे गिराना लगभग नामुमकिन माना जाता है, वो ईरान के ऊपर शॉट डाउन हो गया। ये घटना 3 अप्रैल की है, जब एक F-15 ई स्ट्राइक ईगल मिशन पर था और अचानक एनिमी फायर का शिकार हो गया। 2 लोग उस जेट में थे, पायलट और वेपन्स ऑफिसर। दोनों को इजेक्ट करना पड़ा। अब असली कहानी यहाँ शुरू होती है। एक को जल्दी रेस्क्यू कर लिया गया, लेकिन दूसरा कई घंटों तक ईरान के पहाड़ों में छुपा रहा। यूएस ने लगभग 100+ एयरक्राफ्ट का मैसिव रेस्क्यू मिशन लॉन्च किया, जिसे मिलिट्री हिस्ट्री के सबसे डेयरिंग ऑपरेशंस में गिना जा रहा है। आखिरकार दोनों को सेफ निकाल लिया गया।